अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, आज मैं आपको खराटों से निजात का टोटका बताऊंगी। इससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अब चलते हैं टोटके की तरफ। रात सोने से पहले एक चाय का चम्मच चीनी पानी के साथ फाँक लें और करवट के बल सो जाएं। 3 दिन तक इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह खराटे आना बंद हो जाएंगे।